हाँ जी सर, क्या नाम है आपका? तेजवीर सिंह। तेजवीर सिंह जी। कहाँ रहते हैं तेजवीर सिंह सर? मैं यहाँ 15 बटालियन में रहता हूँ। अच्छा। और बेसिकली मैं मथुरा से हूँ। मथुरा से हैं? जी। ठीक है। क्या तकलीफ है तेजवीर सर आपको? मेरी लोअर बैक पेन में डिस्क बल्ज है हम्म, लगभग 1 साल 1.5 साल से, और उसके बाद ये मिड बैक में भी प्रॉब्लम रहती है, थोरेसिक पार्ट में। ठीक है। जी। और क्या तकलीफ? आप और सर्वाइकल बता रहे थे। हाँ, सर्वाइकल, ये लोअर बैक पेन दर्द बढ़ते बढ़ते मिड में आ गया, और अब ये गर्दन के सर्वाइकल में इस हिस्से में पूरे में प्रॉब्लम रहती है। जरा सा भी ये झुकता हूँ तो इस जगह पे दर्द हो जाता है बस। हाँ सर। हाथ पीछे करते हैं। ठीक है। फर्स्ट सेशन सर हमारा कायरोप्रैक्टिस का हुआ। जी। कैसा महसूस किया सर आपने पहले सेशन के हिसाब से? फर्स्ट सेशन के हिसाब से अच्छा था, और मैं स्टार्टिंग में जब आया था तो मुझे थोड़ा झुकने में भी दर्द था। फिलहाल मेरा झुकने में उतना ज़्यादा दर्द नहीं हो रहा, केवल इस जगह को हम जब प्रेस कर रहे हैं तब दर्द हो रहा है। उतना ज़्यादा थोड़ा सा रिलीफ है, और बॉडी हल्का रिलैक्स फील टाइटनेस थोड़ी सी कम लगी। जी। ठीक है, थैंक यू।